don't wanna leave this playdate with you. 55 कहाँ है 55? ये रहा। थोड़े थोड़े ब्लैक ब्लैक है ना, मैंने इस पर स्प्रे पेंट मारा है। तो टाइम हो रहा है 3:52 और डेट है आज का 10 जुलाई। और मैंने अभी एक इसकी वीडियो पोस्ट की है, इस हेलमेट की, ग्लाइडर्स के। तो इंटीरियर तुम जान लो, मतलब अंदर की बात जान लो कि ये एक हेलमेट नहीं है, ये दो हेलमेट है। ये वाला मेरा ओरिजिनल हेलमेट है जो कि मेरा खुद का है, और ये मेरे फ्रेंड ने लिया, उसके बाद लिया है। तो मैं बोला कि यार दे दो अपनी हेलमेट, वीडियो में लोगों को क्लियरली पता चलेगा। तो इस वीडियो बन चुकी है, और आप लोग जाके, जो नहीं देखा वो जाके चेक करो वीडियो। और अब आ जाते हैं अपने आप पे। सो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल शलभ वीलॉग। और आज का डेट है 10 जुलाई, और 11 जुलाई से गोरखपुर में लॉकडाउन लगने वाला है। फिर से 3 दिन के लिए लगने वाला है, लेकिन मेरे को ऐसा इंडिकेशन हो रहा है कि ये और लॉकडाउन बढ़ने वाला है। तो इसके लिए एक मैं छोटी सी राइड लेने वाला हूँ। कहीं भी निकलूँगा यार घर के इधर उधर, क्योंकि क्या पता बंद हो जाए, कुछ पता नहीं। तो अभी राइड के लिए निकलेंगे, और काफ़ी सारे व्लॉग्स मेरे पास पड़े हुए हैं जो कि अगर लॉकडाउन होता है तो वो सब आपको घिसे पिटे व्लॉग्स देखने को मिलेंगे। जैसा कि आप लोग देख रहे होगे, मेरा चेहरा वगैरह ऐसे ही रहता है, बाल और ख़राब रहता है, क्योंकि यार मेरा वो शौक ही नहीं है यार, बाल सही रहा ख़राब रहा, व्लॉग मिलनी चाहिए। व्लॉग देखते जाओ, अभी तब तक रेडी होता हूँ मैं, थोड़ा सा सही बन जाता हूँ। वैसे बहुत ज़्यादा बाल ख़राब है मेरा। 3-4 बज रहे हैं और मैं सुबह से यूट्यूब पे अपलोड कर रहा था। एक बार तो कॉपीराइट आ गया यार, बहुत मूड ख़राब है यार तब से। यूट्यूब हो रहा वो अपलोड 80% बचा हुआ है, फिर वो भी थोड़ी देर में हो जाएगा। फिर उसके बाद फिर वो होता रहे यार, जो भी होना है उसका होता रहे। मैं निकल रहा हूँ घर से बाहर, तो रेडी होने जा रहा हूँ। तो मेरे को एक बात याद आई है, ये बहुत जल्दी अचानक से। मेरा एक और एक्शन कैमरा जो था, मेरा सबसे पहला एक्शन कैमरा EKN H9R, वो मेरे को मिल चुका है फिर से। तो आज मैं उसको अपने हैंडल बार पे सेट करूँगा, फ्रंट रिव्यू लूँगा थोड़ा, और अपना जो SG8 Pro है वो अपने माउंट में लगाऊँगा, हेलमेट के माउंट पे लगाऊँगा, और राइड पे देखेंगे कैसा व्यू आता है। थोड़ा बहुत घर के पास जाएंगे, जावा के शोरूम भी जा सकते हैं, क्योंकि जावा के शोरूम मेरे को इसलिए जाना है, मेरा जो हैंडल है जावा का उस पर रस्टिंग आ गई है, तो उसको वारंटी पे मेरे को रिप्लेस कराना है। तो अभी मैं जावा के शोरूम जाऊँगा, और मिलते हैं ब्लॉग में। तो भाई आधा रेडी हो चुका हूँ, थोड़ा सा और रेडी होना है। 5 मिनट दो, आता हूँ। और 2 मिनट सो आई एम बैक। कोई नहीं, अभी भी चेहरा थोड़ा मेरा डाउन दिख रहा है। अभी जाके इसे सही करेंगे, फिर निकलेंगे बाहर। तो अब हो चुके हैं रेडी, अब निकलते हैं राइड के लिए, और देखते हैं क्या क्या मेरे पास गैजेट्स लेने हैं। तो भाई सब चीज़ रेडी हो चुके हैं। ये मेरा जो EKN H9R है, आज इस कैमरे को यूज़ करेंगे। बाकी सारे सामान आप देख सकते हो कैसे फैले हुए हैं। SG8 Pro का बंडल, जनीर जो कपड़े उतारते टाइम गिर चुके हैं तो उसको आके पहनेंगे, और DSLR इसको लेके नहीं जा रहा हूँ मैं, कंसोल जो भी है। आज जितने भी मैंने किए हैं ये सब लॉकडाउन में मेरे खाली रहने की वजह से हुए हैं। चलते हैं राइड पे। Up in your bedroom and there's nothing left to say. When I try to talk, you're always playing board games. I wish I had Monopoly over your mind. I wish I
guess I'm just a play date to you. Ring around the rosy. I never know what you need. Ring around the rosy. I wanna give you what you need. I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I give a shit about you? You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you. तो अब जाके मैंने अपने हेलमेट को ऑन किया है और ये कैमरे को ऑन किया है मैंने अपने हेलमेट वाले कैमरे को, क्योंकि इसके पहले मैं भूल गया था इस कैमरे के चक्कर में। ये जो Eken H9R लगा हुआ है, ये देखो रास्ता देखो। ओहो हेलमेट पूरा गिरा है मेरा कैमरे को लेके। मेरी फट के 4 हो गई थी। ये अब क्या होगा? टूट तो नहीं ना गया, लेकिन ये है कि माउंट लगा हुआ था, वाटर प्रूफिंग वाला माउंट लगा था तो बच गया। या तो फिर पता नहीं क्या होता है यार। यहाँ से देंगे लेफ्ट। तो ये चेक करो, एग्जॉस्ट नोट इसका सुनो और फिर बताओ कैसा लग रहा है तुम लोगों को। हाँ, हो सकता है कि ये जो माइक है वो जस्टिस ना कर पा रहा हो उसकी ओरिजिनल साउंड, लेकिन फिर भी यार उस वीडियो में जो साउंड आ रहा है ना वही ओरिजिनल साउंड है। उसको ईयरफोन लगा के सुनो, वही सेम साउंड आ रहा है। बाकी कभी मिल लेना ज़्यादा साउंड सुनना हो तो। 'Cause it's time that I tell you the truth. भीड़ देखो कितनी है भाई। अच्छा देखो आज भीड़ देखो कितनी है, क्योंकि आज सबको पता है कि लॉकडाउन हो रहा है 3 दिन के लिए, लेकिन बढ़ भी सकता है। ये पता था कि 1 दिन के लिए लॉकडाउन होगा और बाकी फिर बाद में सही हो जाएगा। ये देखो डर गया कुछ से, छोड़ दे भाई उसको। तो आज भीड़ देखो, सब लोग मार्केट करने निकले हुए हैं। जैसे मैं भी एक आखिरी राइड ले रहा हूँ, मुझे ऐसा लगता है कि 3 दिन बाद नहीं खुलेगा। तो एग्जॉस्ट नोट सुनो, बताओ कैसा लग रहा है। डिजिटल थर्ड एडजस्टमेंट पे जाओ 42 में। तो अभी तो मेरे को वैसे सही लग रहा है, इस पे भी जा सकते हैं ट्रिप पे। एक ट्रिप पे जा सकते हैं, चेक कर देंगे कैसा आ रहा है। और माइलेज टेस्ट की बात की जाए तो माइलेज टेस्ट भी मैं बहुत जल्दी दे दूंगा, उसके लिए कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। बस सब्सक्राइब करो, शेयर करो। शेयर क्या करोगे यार, सब्सक्राइब कर दो, वही बहुत है। तो आधे लोग इसलिए भी बाहर निकले हुए हैं क्योंकि उन्हें लग रहा है कि फिर से लॉकडाउन बढ़ सकता है, जैसे मुझे लग रहा है। बस भाई एग्जॉस्ट तगड़ा है भाई, तगड़ा है। आओ भी एक जगह और सुनाता हूँ मैं एग्जॉस्ट। मतलब भाई कहीं कहीं तो अलग ही साउंड आ रहा है, अलग ही आ रहा है। अभी राइट ले रहा हूँ ना, राइट में एक टनल पड़ेगा, टनल या अंडरपास कह लो। तो इसमें देखना भाई कैसे रिवर्ब होगा आवाज़। अब जैसे कि हज़ार्ड ऑन किया मैंने, के बाद बात देने का तरीका देखे उस साले का। अब भाई तुम बस देखो, ये देखो तुम, ये पता है क्या, ये एग्जॉस्ट नोट। ये स्लो करा दिया, नहीं तो और मज़ा आता सुनने में। और देखता हूँ
अच्छा एग्जॉस्ट। जो जो मेरा एग्जॉस्ट लॉकडाउन में सुन रहा है वो मेरे कमेंट को लाइक करो। तो ये जो जगह है ये रेलवे की ऑफिस है यहाँ पे। तो कभी कभी यहाँ पे क्या होता है, लोगों को अलाउड नहीं रहता है, हर आदमी को अलाउड नहीं रहता है। जो रेलवे वाले हैं वही आ सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि भाई सही भी है, क्योंकि लौंडे वोंडे आते हैं यहाँ पे बाइक तेज चलाने लगते हैं एकदम, जैसे कि क्या मिल गया उन लोगों को। ये देखो कहाँ से जा रहा है, मतलब दिमाग ऊपर है कि नीचे। तो और चलते हैं, एक मेरा फ्रेंड है साहिल, उसके घर चलते हैं और उसे सरप्राइज देते हैं कि भाई तुम्हारा भाई आ गया है। तो और देखो कैसा मस्त पैक्टेड है ऐसा। अभी यहाँ मामा लोग चेकिंग कर रहे होंगे। दैट्स नॉट अ बिग फॉल्ट। ओहो क्या मजा आ रहा है यार, जिंदगी इज लाइक दिस। जावा 42 का एग्जॉस्ट कैसा लगा यही बता देना। बाइक मेरी अबाउट 110 तक गई थी, और ऐसा नहीं कि इसका टॉप स्पीड 110 है। यहाँ कुछ चूतिए हैं ना जो आ जाते हैं सामने, और वैसे भी ये सिटी नहीं, सिटी में तुम नहीं कर सकते ये सब चीज़, ओवर स्पीडिंग। तो चलता है सब, थोड़ा बहुत चल जाता है, सेफ्टी देखते हुए चल जाता है। देखो जो भी चीज़ें हैं ना तुम्हें कमेंट नहीं पता चलेंगे, जो चीज़ें तुम्हें दिख रही हो वो नहीं समझ में आ रही, कमेंट करो बिना किसी देरी की, तुरंत कमेंट करो। मैं तुरंत रिप्लाई करूँगा भाई, तुरंत रिप्लाई करूँगा। तुरंत नहीं करूँगा लेकिन पक्का ज़रूर करूँगा। बस कमेंट करते जाओ यार, इतना टाइम लग ही जाता है। तो आज मैं साहिल को फ़ोन किया था, मेरा प्लान था कुशीनगर जाने का, एक छोटा सा राइड लेके घर पे बैठने का, क्योंकि लॉकडाउन हो सकता है। तो बारिश हो रही थी आज दिन में बहुत ज़्यादा, तो मेरे को कुशीनगर का प्लान ड्रॉप करना पड़ा। और अब आया हूँ साहिल के फ्लैट पे, तो यहाँ पर उससे नीचे बुलाना होगा मेरे को। उसके बाद फिर मिलेंगे, बात करेंगे, लेक व्यू पे थोड़ा जाके बैठेंगे और फिर आ जाएंगे। अबे साहिल है ना पक्का, और चेक करते हैं है कि नहीं। साहिल किधर हो? नीचे आओ, नीचे। तो हेलमेट वाली ब्लॉग आ चुकी है, 2-3 दिन लग गए उसे एडिट करने में, अपलोड करने में। तो देर ना करो यार, तुम तो 2-3 मिनट लगा के उसे जाके देख लो। सब्सक्राइब कर देना, शेयर कर देना, और लिंक बायो में उसे भी कर देना। क्या हाल है? हाँ हम क्या मिल रहे तुमसे? अबे आज आखिरी दिन है, कैसे लॉकडाउन, लेकिन हम बढ़ जाए। हाँ आज कल परसों 10 तारीख से 13 तारीख तक, आज 10 है। फॉरगेटिंग। तो अभी हम लोग आ चुके हैं नौका विहार के लेक साइड पे। नौका विहार मैं नहीं जाता हूँ, जिन लोगों को लगता है कि नौका विहार बोलता है ये जाता नहीं है, तो उन लोग से मैं बता देना चाहता हूँ, नौका विहार बहुत मैं कम जाता हूँ। Whoever said I give a shit about you? You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you. Wake up in your bedroom and there's nothing left to say. When I try to talk, you're always playing board games. I wish I had Monopoly over your mind. I wish I didn't care all the time. We're just playing hide and seek. It's getting hard to breathe under the sheets with you. चलो भाई इंशाल्लाह
माशाल्लाह सुभान अल्लाह। ये गड्ढा बहुत बेकार है यार, बहुत बेकार गड्ढा है। अभी मैं साहिल के घर से निकल चुका हूँ और अपने घर अब जा रहा हूँ। तो आज के लिए सॉरी, आपको ब्लॉग में कुछ देखने को नहीं मिला। मैं तो इसलिए निकला था क्योंकि लॉकडाउन होने वाला है आज रात से 1 2 3 4 दिन के लिए। जितने भी दिन के लिए होने वाला है मेरे को भी नहीं पता, लेकिन ये मेरे को लग रहा है ना, ऐसा इंडिकेशन आ रहा है कि ये लॉकडाउन बढ़ सकता है। तो अगर बाई चांस बढ़ गया ना तो भाई हालत ख़राब हो जाएगी घर पे रह के। तो मेरे मूड में यार चलो निकल लेते हैं कहीं पे। यहाँ पे चेकिंग चल रही है अच्छी वाली, बिना हेलमेट वालों को, ट्रिपलिंग वालों को रोका जा रहा है लग रहा है। अच्छी बात है यार, रोको इन लोगों को, ये सब साले यहाँ आके गाड़ी देख चलाते हैं। बाकी तो सही है। मौसम देखो कितना बेटर लग रहा है यहाँ पे। बहुत फील आ रहा है यार यहाँ पे। I don't give a fuck about you anyways. Whoever said I gave a shit about you? You never share your toys or communicate. I guess I'm just a play date to you. You know I give a fuck about you every day. Guess it's time that I tell you the truth. If I share my toys, will you let me stay? Don't wanna leave this play date with you. Don't wanna leave this play date with you. Don't wanna leave this play date with you.